नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी गौर किया है कि आप जब डॉक्टर के पास दिखाने जाते हो, चाहे सर्दी जुकाम हो, चाहे पेट में दर्द हो या अन्य कोई बीमारी हो या आपको कमजोरी हो, तो डॉक्टर आपको एक मल्टीविटामिन की बच्चों के लिए सिरप या बड़ों के लिए टैबलेट जरूर लिखता है। क्या आपने गौर किया है? क्या डॉक्टर इसको क्यों लिखता है? क्या डॉक्टर की ये आदत है या यह शरीर के लिए जरूरी है? आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में जानेंगे कि मल्टीविटामिन को डॉक्टर अपनी आदत के हिसाब से लिखते हैं, क्या शरीर के लिए जरूरी होती है। तो इस वीडियो को पूरा देखें, इसको स्किप ना करें और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें, जिससे हर आदमी को ये नॉलेज पहुंचे कि मल्टीविटामिन शरीर के लिए क्यों जरूरी है। आज इस वीडियो में हम इसी के बारे में पूरी सच्चाई को बताने की कोशिश करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शेर सिंह, भरतपुर, राजस्थान से। चलिए अब समझते हैं कि मल्टीविटामिन क्या होता है। मल्टीविटामिन एक सप्लीमेंट होता है जिसमें विटामिन और मिनरल्स होते हैं। विटामिन ए, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, विटामिन सी, डी, ई, जिंक और आयरन और मैग्नीशियम आदि, जो शरीर की सामान्य कार्य प्रणाली के लिए या अपनी ग्रोथ के लिए बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी होते हैं। हर बीमारी में मल्टीविटामिन को डॉक्टर क्यों देते हैं, ये सवाल सबके मन में आता होगा। तो आज हम इस वीडियो में 5 मोटे मोटे कारण बताएंगे जिससे डॉक्टर हर आदमी को ये मल्टीविटामिन देता है। पौष्टिक आहार ना मिलना, आजकल भाग दौड़ की जिंदगी में हेल्दी फूड नहीं ले पाते, ऐसे में शरीर के लिए माइक्रोन्यूट्रिएंट की कमी हो जाती है, जिससे बीमारी की स्थिति और बढ़ जाती है। नंबर 2, रिकवरी में मदद। बीमारी के बाद शरीर की रिकवरी के लिए एनर्जी की जरूरत पड़ती है और इसके लिए एंटीऑक्सीडेंट और विटामिन की जरूरत होती है। मल्टीविटामिन बॉडी की हीलिंग प्रोसेस को ग्रोथ करता है। नंबर 3, एंटीबायोटिक के साथ सपोर्ट ट्रीटमेंट। कई बार जब एंटीबायोटिक लेते हैं तो शरीर में ये एंटीबायोटिक गुड बैक्टीरिया को और पोषण की को भी नुकसान करते हैं। जब मल्टीविटामिन देते हैं तो ये मल्टीविटामिन न्यूट्रिशनल लॉस को पूरा करने में मदद करता है। नंबर 4, इम्यूनिटी बूस्टर। विटामिन सी, विटामिन डी और जिंक जैसे मिनरल्स या तत्व इम्यूनिटी बूस्टर का काम करते हैं, इसीलिए वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन में डॉक्टर मल्टीविटामिन सजेस्ट करते हैं। नंबर 5, सेफ और जर्नलाइज सपोर्ट। मल्टीविटामिन आमतौर पर सेफ होती है और हर एज की स्थिति में का सपोर्ट देती है, इसलिए डॉक्टर ओवरऑल बैकअप के रूप में इसको रखते हैं। अब जानते हैं, क्या हर किसी को ये लेनी चाहिए, यानी मल्टीविटामिन हर आदमी के लेना जरूरी है? तो इसका आंसर है बिल्कुल नहीं। जरूरत के हिसाब से और डॉक्टर की सलाह से ही मल्टीविटामिन को लें। बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भी मेडिसिन अपनी बॉडी के लिए ना लें। मल्टीविटामिन अधिक मात्रा में लेने से लीवर, किडनी या पेट की समस्या हो सकती है। यदि आप अच्छा भोजन ले रहे हैं, पोषण युक्त भोजन ले रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं और आपके कोई यदि डेफिशिएंसी नहीं है, तो जरूरी नहीं है कि आपको मल्टीविटामिन लें। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बताया कि मल्टीविटामिन क्यों लेनी चाहिए और डॉक्टर इस मल्टीविटामिन को हर पेशेंट के लिए क्यों प्रिस्क्राइब करता है। तो इस वीडियो में आपने जो हमने बताया वो कैसा लगा? क्या आपको भी किसी डॉक्टर ने हर बीमारी के साथ मल्टीविटामिन लिखी है? तो कमेंट करके जरूर बताएं। आपने कभी सोचा है, हम दिखाने गए खांसी जुकाम बुखार को डॉक्टर मल्टीविटामिन जरूर साथ में देता है, तो आपने सोचा है कि डॉक्टर ने क्यों दी? तो इसे आप कमेंट में लिख के जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, इससे हर आदमी को यह पता रहे कि मल्टीविटामिन बॉडी के लिए कितना जरूरी है। दोस्तों, आप सभी ये ध्यान रखें, कोई भी मेडिसिन आप डॉक्टर की सलाह के बिना ना लें। ये हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और तब तक खुश रहें। धन्यवाद।